चालू जाओ चलो हम खोल रहे हैं। फ्लिपकार्ट से मंगाई है हमने IFB की वॉशिंग मशीन। जी हाँ। मॉडल नंबर क्या है इसका? मॉडल नंबर क्या है? मॉडल नंबर वो लेके आऊँगा कटर। ना ऊपर बाबा इधर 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 फ्रंट ये आगे चाचा फ्रंट आगे। सही है लग ना? तो बड़ी रही थी, छोटी पड़ गई है ऐसा कलर। हाँ, सही है यार। अब 20,000 में तुम जान लोगे क्या? नहीं इसमें क्या इंस्टॉलेशन की जरूरत है? इसमें तो कुछ नहीं चाहिए, डायरेक्ट प्लग लगाओ, पानी डालो, करो। फाइबर है क्या? फाइबर है। ये इनलेट है, ये मेटल है, ये फाइबर है, ये फाइबर है, मेटल फाइबर का कॉम्बिनेशन है इसके अंदर। हाँ ये मेटल है। ये नीचे वाला जो कैबिनेट है ना पूरा वो है, लेकिन हाँ वेट तो सही है इसमें। ये चिपका है नहीं क्या? 6 किलो बहुत होता है। फाड़ना मत। मैंने कहा एक ही बार लो, सही साइड लो ना। ये इसमें तुम्हारा सैनिटाइजर वगैरह डालना हो, और इसमें पाउडर है, पाउडर सैनिटाइजर स्पार्कलिंग सॉल्यूशन फॉर बेटर वॉश। मैनुअल देखो घुमाते तो घूम रहा है। लो बता घूमेगा ना। मैनुअल तुमने डाला है।